जनरली ये आजकल सभी लेटेस्ट फेज़ों में आ रहा है, जैसे वर्लपूल हुआ, लाइक हायर हुआ। अभी हम इसको ओम्स पे सिलेक्ट करेंगे। सबसे पहले सिलेक्ट करेंगे ओम्स पे। ये आ गया ओम्स, राइट। हम इसकी एक पिन को यहाँ कनेक्ट कर रहे हैं और दूसरी को यहाँ कनेक्ट कर रहे हैं। ये 285 ओम्स आ गया। ये हमारा हीटर काम कर रहा है।